हेलो दोस्तों। एसिडिटी अर्थात पित्त कुपित हो जाने के कारण शरीर में कई तरह की परेशानियां जैसे कि खट्टी डकारें, सीने में जलन, कब्ज, अपच इत्यादि परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए एक बहुत अच्छा नुस्खा जिसमें जीरा, सौंफ, धनिया, मुलैठी और धागे वाली मिश्री को समान मात्रा में लेकर कूट पीस कर मिलाकर एक एयर टाइट जार में रख लें। उसमें से 1 चम्मच प्रातः खाली पेट और 1 चम्मच शाम को सोने से पहले रूम टेम्परेचर वाले पानी के साथ लें। इसके साथ ही सर्केडियन रिदम को ध्यान में रखते हुए अपने सोने जागने और खाने पीने के समय को निर्धारित करें। 5-5 मिनट कपालभाति और अनुलोम विलोम प्राणायाम भी करें, अवश्य लाभ होगा। थैंक यू।